क्या आप जानते हैं आसमान में चमकने वाली बिजली सिर्फ रोशनी नहीं होती। एक बिजली की चमक का तापमान लगभग 30,000 डिग्री सेल्सियस तक पहुंच जाता है। यह सूर्य के सतह तापमान से भी लगभग 5 गुना ज़्यादा गर्म है। इसी वजह से बिजली चमकते ही आसपास की हवा बहुत तेज गर्म हो जाती है और हमें गरज की आवाज़ सुनाई देती है। इसी तरह के जीके के फैक्ट्स जानने के लिए वीडियो को लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।